एरी काजल रही हूँ मैं, कहाँ सुन रहा हूँ, तू कहीं और से ब्याह कर रही है। एरी एरी बात सुन ले मेरी, मोको भी लड़की इनकी कोई कमी ना है। तू अपने आप ज्यादा घड़ी मलूक समझे, जा कर ले ब्याह सुसरी। समझा ले भाई, ये तेरे भाई की लाश बिछा दूंगा ही, अभी बता रहा हूँ। इन हाथों में हथियार छोड़े, चलानो ना भूला। और हाँ, मैंने सुनी तुमको गुंडा भेज रही मारने को। और एक मेरी बात सुन ले कि 100 कुत्ते भी ना एक शेर का शिकार ना कर सके, बता रहा हूँ। जानू कि बिल्ला हूँ, लेकिन शेर से कम ना हूँ,